हेलो फ्रेंड्स, मैं अमरजीत सिंह आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल जीके गुरु मंत्र में। आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं 31 अक्टूबर यानी आज ही के दिन प्रथम पाली में रेलवे ग्रुप डी की प्रथम परीक्षा की प्रथम पाली में पूछे गए प्रश्न एवं उसके उत्तर। और साथ ही आपको मैं एक इन्फॉर्मेशन भी देना चाहता हूं कि बहुत सारे आप में से वैसे अभ्यर्थी होंगे जो ग्रुप डी के एग्ज़ाम दे रहे हैं, उन्होंने एएलपी का भी एग्ज़ाम दिया होगा। तो एएलपी के एग्ज़ाम की ऑफिशियल जो है रिजल्ट के और दूसरे चरण की एग्ज़ाम की भी ऑफिशियल घोषणा आज कर दी गई है। आप अपने वेबसाइट पे जाके, या मैंने वीडियो भी अपलोड किया है, आप वहां जाकर उसके बारे में पूरा देख सकते हैं, क्योंकि काफ़ी कम समय बचा है। 19 तारीख को CBD2 एग्ज़ाम लेने की घोषणा कर दी गई है। तो आप में से भी जिन विद्यार्थियों ने एएलपी का भी एग्ज़ाम दिया होगा उनके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए शुरू करते हैं। पहला जो प्रश्न पूछा गया वो है, कौन सा हार्मोन बच्चे के जन्म के समय स्रावित होता है जो कि डिलीवरी को आसान बनाता है? तो इसका उत्तर होगा ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन जो है हार्मोन बच्चे के जन्म के समय ये स्रावित होता है और ये डिलीवरी को भी आसान बनाता है। ठीक है, आगे है, भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो आसान प्रश्न पूछा गया है। तो भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है अहमदाबाद को। हरिहर बुक्का ने किस साम्राज्य की स्थापना की थी? तो हरिहर बुक्का बता दूं कि 2 भाई थे और इन्होंने ही अपने पिता संगम के नाम पर संगम वंश की स्थापना की थी। तो अगर देखिए, ये संगम वंश जो है ये विजयनगर साम्राज्य का हिस्सा था। तो अगर विजयनगर साम्राज्य से भी जो है पूछे जा सकते हैं प्रश्न, उसमें बहुत सारे यात्री विदेशी यात्री आए थे, तो वो सब निश्चित रूप से आप देख लें। आज के तीसरे शिफ्ट में पूछा जा सकता है या कल भी पूछा जा सकता है। इटली का यात्री जैसे निकोलो कॉन्टी किसके समय में आया था, या फ्रांसीसी दूत अब्दुल रज्जाक किसके समय में आया था। तो इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो आप देख लीजिएगा। तीसरा प्रश्न है, किस मराठी लघु फिल्म को राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? तो कच्चा नींबू। बार बार ये प्रश्न पूछा जा रहा है। कच्चा नींबू फिल्म से, फिल्म फेयर से अगर तो पूछे ही जा रहे हैं तो प्रश्न तो रिपीट होंगे ही। 5वां है, पेड़ पर रहने वाले जानवर क्या कहलाते हैं? तो पेड़ पर रहने वाले जानवर जो है अर्बोरल सीरीज में आते हैं, अर्बोरल समूह में आते हैं। सीरीज मैंने सॉरी बोल दिया। अर्बोरल समूह के जानवरों को पेड़ पर रहने वाले जानवर कहते हैं। ठीक है, जी का मान पूछा गया है, कैपिटल जी का मान पूछा गया है। तो 6.67 × 10⁻⁻11 उसका जी का मान होता है, न्यूटन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। पचा हुआ खाना का अवशोषण कहाँ होता है? पचा हुए खाना का अवशोषण कहाँ होता है? तो पचे हुए खाने का अवशोषण होता है छोटी आंत में। 8वां प्रश्न, पित्त कहाँ से स्रावित होता है? तो पित्त जो है पित्ताशय से स्रावित होता है। हिंदी में प्रश्न अगर आपका होगा तो वो पित्ताशय ही उसका उत्तर होगा। ठीक है, कौन सा जानवर अपूर्ण या अविकसित बच्चों को जन्म देता है? तो कंगारू। कंगारू जो है अविकसित बच्चों को जन्म देता है। आपने देखा होगा कि उसके पेट में एक थैली भी बनी रहती है। और इस समूह की अगर बात किया होगा कि किस समूह के जानवर अविकसित बच्चों को जन्म देते हैं, तो मार्सुपियल समूह जो है वो अविकसित बच्चे को जन्म देता है। ठीक है, 10वां प्रश्न है, कार्बन के किस गुण के कारण उसके इतने अत्यधिक यौगिक होते हैं? तो देखिए, विकल्प तो मिला नहीं, तो मैंने 3 में से ही कोई न कोई विकल्प होगा। कोवैलेंट बॉन्ड की जो प्रकृति होती है कार्बन की, दूसरा श्रृंखलन की प्रवृत्ति होती है, कैटिनेशन की जो प्रवृत्ति होती है, और तीसरा जो है चतुस्संयोजकता, टेट्रावैलेंसी। यही तीनों में से कोई एक होगा। मैंने इसकी व्याख्या कर दी है यहाँ। यही तीनों में से एक आपका विकल्प में रहा ही होगा। ठीक है, जिसके कारण कार्बन के इतने सारे उसके यौगिक हैं। आगे बढ़ते हैं, पीतल किसका मिश्र धातु है? तो आसान प्रश्न, पीतल जो है कॉपर और टिन का मिश्र धातु है। कैल्शियम ऑक्साइड को जल के साथ प्रतिक्रिया कराने पर क्या बनेगा? ये प्रश्न भी रिपीटेड प्रश्न है, बार बार इससे संबंधित प्रश्न भी पूछे जा रहे हैं। तो कैल्शियम ऑक्साइड को जल के साथ प्रतिक्रिया कराएंगे तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं। ठीक है, बिना बुझा चुना जिसका सूत्र होता है, पहले भी पूछा गया है, और ये बुझा हुआ चूना कैल्शियम ऑक्साइड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आवर्त सारणी का दूसरा समूह क्या कहलाता है? कल पूछा गया था पहला समूह क्या कहलाता है, आज पूछा गया दूसरा समूह क्या कहलाता है। तो 1 से लेकर पूरा 18वें तक मैंने जो है दे दिया है कि हर समूह कौन से समूह को क्या कहते हैं। मैंने
शुरुआत में ही ये जो मैंने वीडियो प्रोवाइड किया आवर्त सारणी से संबंधित, आप अगर आपने देखा होगा तो वहाँ आपको कोई दिक्कत नहीं होगी इस प्रश्न में। 14वां प्रश्न है टिक्सिया किस वर्ग से संबंधित है? तो टिक्सिया जो है ब्रायोफाइटा वर्ग से संबंधित है। परमाणु की खोज किसने की थी? तो जॉन डाल्टन। आसान प्रश्न है, परमाणु की खोज किया था। रेलवे भर्ती बोर्ड का मुख्यालय पूछा गया है, तो रेलवे भर्ती बोर्ड का मुख्यालय होता है नई दिल्ली। और अन्य दिनों की तरह आज भी बहुत सारे प्रश्न रिपीटेड हैं, जैसे असम और तेलंगाना के गवर्नर पूछे गए हैं, पंचायती राज से भी प्रश्न पूछे गए हैं, कुछ फिल्म फेयर अवार्ड से प्रश्न पूछे गए हैं। मैंने बहुत सारे प्रश्नों को शामिल नहीं किया है, बार बार रिपीटेड प्रश्न आप लोगों को याद भी हो गया होगा। तो रेलवे भर्ती बोर्ड का मुख्यालय पहली बार पूछा गया तो नई दिल्ली है। HDFC बैंक का मुख्यालय, ये भी रिपीटेड प्रश्न है, ALP में भी आया था। HDFC बैंक का मुख्यालय कहाँ है? तो मुंबई इसका उत्तर होगा। गुरुत्वाकर्षण का मान पूछा गया है, पृथ्वी पर अधिक होता है या चंद्रमा पर? प्रश्न हो सकता है इस तरह से ना आया हो, लेकिन गुरुत्वाकर्षण मान चंद्रमा के सापेक्ष कुछ इस तरह का प्रश्न आया होगा। तो आप ये जान लीजिए, आसान ही प्रश्न हुआ होगा कि गुरुत्वाकर्षण का मान जो है चंद्रमा पे कम होता है, 1/6 होता है। पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा पर जो गुरुत्वाकर्षण का मान होता है वो 1/6 होता है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश में किस खेल कॉलेज का नाम बदला गया है? ये इलाहाबाद जोन का प्रश्न निश्चित रूप से रहा होगा। उत्तर प्रदेश में किस खेल कॉलेज का नाम बदला गया है? तो सैफई खेल कॉलेज को बदलकर अभी ध्यानचंद खेल कॉलेज किया गया है। सफाई आपको मालूम होगा, काफ़ी चर्चा में रहता है सफाई महोत्सव। वो उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव से संबंधित क्षेत्र रहा है। तो राजनीतिक कारण भी हो सकता है, कुछ भी कारण रहा हो, ये चूंकि चर्चा में विषय बनी हुई होगी उस समय, तो इस ये प्रश्न बनाया गया है। सफाई खेल कॉलेज को अब ध्यानचंद कॉलेज कहा जाएगा। आगे बढ़ते हैं। जैडन जिंक का प्रश्न ये था कि जिंक का जो है अगर जल के साथ प्रतिक्रिया कराएंगे तो कौन सी गैस निकलेगी? तो जिंक के साथ अगर जल का प्रतिक्रिया कराएंगे तो हाइड्रोजन गैस यहाँ निकलती है। एक तो जिंक ऑक्साइड बनता है और कुछ परिस्थितियों में जिंक हाइड्रोक्साइड भी बनता है, ZnOH2 या जिंक ऑक्साइड भी बनता है। लेकिन दोनों ही परिस्थितियों में हाइड्रोजन गैस जो है H2 हाइड्रोजन गैस वहाँ बनती है। तो आपका उत्तर यही था, हाइड्रोजन गैस। जिंक का अगर हाइड्रोजन के साथ ये जल के साथ प्रतिक्रिया कराएंगे तो हाइड्रोजन गैस निकलेगी। आगे अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री और सिक्किम के राज्यपाल भी पूछे गए हैं। तो अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू और सिक्किम के राज्यपाल गंगा प्रसाद। मैंने एक में ही दोनों को जोड़ दिया, आगे समय बर्बादी करने से क्या होगा। H2O का परमाणु भार पूछा गया है, ये भी रिपीटेड प्रश्न है, फिर भी आप जान लें। हमको लगता है ये तो बनाने की भी आवश्यकता नहीं, याद ही हो गया होगा। H2O का परमाणु भार 18। हाइड्रोजन का 1 होता है, जो नए लड़के नहीं देखे हैं उनके लिए मैं बोल दूं, हाइड्रोजन का 1 होता है, इसलिए 1 × 2 है। ऑक्सीजन का 16 होता है, 16 और 2 18। आगे कैलेंडर से भी 2 प्रश्न पूछे गए हैं, आसान प्रश्न पूछे गए हैं। एक डेट दे दिया गया था और एक ईयर दे दिया गया था। पूछा गया था कि उस दिन जो है कौन सा दिन पड़ेगा, जैसे 24 अक्टूबर 2008 को, 24 अक्टूबर 2012 को कौन सा दिन होगा। इस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं। एक मैथ से प्रश्न था, 6 घंटे एक दिन का कितना प्रतिशत होता है? तो 6 घंटे एक दिन का कितना प्रतिशत होगा पता ही है, इसमें कलम भी छूने की आवश्यकता नहीं होगी, 25% होगा। ठीक है। क्लोरोप्लास्ट की खोज किसने की थी? तो क्लोरोप्लास्ट की खोज जो है के लिए 2 वैज्ञानिकों का नाम आता है। दोनों वैज्ञानिक निश्चित रूप से एक साथ तो नहीं दिए होंगे। एक रशियन वैज्ञानिक है कॉन्स्टेंटिन मार्कोव्स्की, थोड़ा उच्चारण में दिक्कत है, रशियन नाम है, और दूसरा है सिम्सर। तो दोनों में से जो भी आपको रहा होगा विकल्प में आप उसे मार सकते हैं। 26वां प्रश्न है, कानों की सुनने की क्षमता क्या होती है? तो कानों की सुनने की क्षमता होती है 40 डेसिबल। तो ये आज प्रथम शिफ्ट के कुछ प्रश्न हैं जो मैं आपके लिए लाया हूँ। आशा करता हूँ कि आपको आगे की परीक्षा के लिए ये लाभप्रद सिद्ध होगा। बहुत सारे प्रश्न आपको रिपीटेड मिलेंगे और हो सकता है कि आपकी परीक्षा में भी रिपीटेड प्रश्न आए। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया है तो बेल बटन को लगता है दबाना आप अगर भूल गए हैं तो बेल बटन को भी दबा दें ताकि वीडियो जैसे ही मैं डालूं आपके पास पहुंच जाए। धन्यवाद।